कि आप だर ब्लॉग के देव के बारे में आपको बताइंगे जो ब्लॉग में है कि अबड़ाने सब दोनियामें नहीं रहिए अच्छी ऑची गोड़ी के बारे में आज बडोग है नमस्ते दोस्तों, यह देख रहे हैं सोनल, यह हमारी पुरानी गोडी का नाम है और इसकी यह पुरानी कमान है, इसकी है, सोनल की, जो हमारे फर्ष्ट गोडी थी, जो उकमसी के दादा जी लेकि आए थे, और बाई के भादर थे, फ्राक जीवा, उनको भी यह सबसे लारली गोडी थी सोनल और इस गोडी की कमाने नई बन गई यह कुंटी और सिर्फ यह पुरानी रखी है जादकिरी के लिए इसकी और इसकी समाधी भी है हमारे इदर फाम पे इस गोडी की और इसका अलग से आपको दिखाएंगे हमारे जो सोनल, सोबा औ तोरल यह तिनों पुरानी गोडी में से इन सबकी अलग से आपको एक वीडिलो बना के ब्लॉग बना के तिखाएंगे और पूरी जानकारी देंगे और तोरल की समाधी भी है और ये हमारी सबसे शोबा स्टट फार्म की पहली गोडी है सोनल और वो हमारे हुकमत सी भाई के पिता जी प्राग जी बापू की सबसे लाडली थी और उनके दिल के बहुत ही करीब थी और ये हमारे सोबा स्टट फार्म की दुसरी गोडी है तोरल वो भी प्रागजी बापो के दिल के बहुत ही करीब थी सोनल और तोरल से उनका बहुत ही लगाव था और ये हमारी शोबा है जिसके नाम पे शोबा स्टट फाम है जिसका प्यार और जिसकी वफादरी का कोई मोल नहीं ये हमारे जगदिश सी हैं जो सोबा की सवारी कर रहे हैं और ये हमारे मुल्चन हैं उनके भी दिल के बहुत ही करीब थी हमारी सोबा ये हमारा राजा बेटा लाडला मारवाडी नसल का जो हमारे हकुमत सी भाई के बहुत ही दिल के करीब था और हमारा राजा बेटा वाके में शोबा स्टट फार्म की जान थी और ये हमारी पदमा है मुल्चन भाई जिस पे सवारी कर रहे हैं और ये हमारा गोड़ा है मंगल जिसको प्राकजी बापो ने लिया था और ये हमारी गोड़ी का नाम है कैड़ी जो सिंधी नसल की थी और ये हमारी गोड़ी थी रूपल जो तोरल और पुराने हमारे बादल गोड़े की और ये हमारा सुरज गोडा था शोबा स्टाट फार्म का जिसके रोष्णी से हमारा शोबा स्टाट फार्म चमा कुरता था और ये हमारे शोबा स्टाट फार्म का कनईया था शोबा का वच्छेरा बहुत ही प्यारा ये चंग वीजय और बादल जो हाली में हमारे पास से देव हुए है जो सुबा का एक बचेरा है और एक काले गोड़ी जो राजकोट से आई थी कॉंडल से उसका बचेरा है और आज तक सुबा स्टाट फार्म पे जितने भी गोड़े हमारे देव हुए हैं उन सभी को भाव पुर्ण श्रदान जली तो दोस्तों आपका प्यार यूँ हम पर बरसा ही रखेगा और हमारे शुबा स्टाट फार्म चैनल को लाइक सब्सक्राइब कमेंट शेर और बेल आइकन को क्लिक करते रहेगा